घमंडी कौवा। किसी समय की बात है, एक घमंडी कौवा रहता था। एक दिन वह एक चौड़ी नदी के किनारे बैठा हुआ था, तो उसने हंसों के एक झुंड को उड़ते हुए किनारे पर आते देखा। उसने कहा, वाह, इन हंसों को देखो तो, वे मुझसे आधी सुंदरता से भी उड़ नहीं सकते। हंस उसके करीब ही उतरे। एक हंस ने नम्रता पूर्वक पूछा, राम राम कौवे भाई, तुम कैसे हो? वह हंस की ओर मुड़कर गर्व भरे स्वर में बोला, राम राम भैया, मैं देखता हूँ कि आप लोग उड़ने में अनाड़ी हो। क्या मैं आपको उड़ना सिखा सकता हूँ? कौवे की बात सुनकर हंस बड़ा नाराज हुआ और बोला, नहीं धन्यवाद, हमारे पंख हमारी खूब सेवा करते हैं और हमें उड़ने में तुमसे सीखने की कोई आवश्यकता नहीं। कौवा हंसा और बोला, ठीक है, तुम उड़ सकते हो, मगर वह बड़ा बेढंगा है। आप हवा में पलटी नहीं मार सकते हो और हवा में सरक नहीं सकते। देखो, मैं कितना अच्छा उड़ता हूँ। कौवा फिर पंख फड़फड़ाता हुआ उड़ चला। पलटी खाते हुए फिसलता सरकता हुआ आया। उसने फिर कहा, देखो देखो, कितना अच्छा उड़ता हूँ मैं आपको उड़ने की स्पर्धा में भाग लेने की चुनौती देता हूँ। हंस ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारी चुनौती स्वीकार करता हूँ। वह फिर हवा में ऊपर उठा और उड़ने लगा। कौवा अंट शंट बकता हुआ उसके पीछे उड़ चला। हंस उसकी टिप्पणियों को अनसुना करता हुआ उड़ता रहा। वह उड़ता गया। शीघ्र ही वे एक ऐसी नदी के ऊपर आए कि नीचे थोड़ी जमीन भी दिखाई नहीं पड़ी, केवल पानी ही पानी था। कौवा थकने लगा और नीचे नीचे से ही उड़ने लगा। दूसरी तरफ हंस उड़ता रहा। वह कौवे की ओर मुड़कर बोला, वाह कौवे भाई, क्या यह तुम्हारा पानी के करीब उड़ने का एक और तरीका है? कौवा शीघ्र ही अपनी शक्ति खो रहा था और बोला, नहीं भाई, मैं और उड़ नहीं सकता। यदि मैं थोड़ा विश्राम नहीं लेता तो डूब जाऊंगा। कृपया मेरी मदद करो। हंस को कौवे पर दया आई, इसलिए उसने कौवे को अपनी पीठ पर बिठा लिया और नदी के किनारे पहुंचाया। कौवा आभार मानता हुआ लेट गया और बोला, भाई हंस, मेरी जान बचाने के लिए धन्यवाद। मैं इतना घमंडी और कठोर बना रहा, इसलिए माफी चाहता हूँ।
आशा करता हूँ कि तुम मुझे क्षमा कर दोगे। हंस ने कहा, मैं कोई करतब तो नहीं दिखा सकता, मगर मेरे पंख अन्य प्रकार से मेरी सेवा करते हैं। तुम इसे शायद जानते होंगे। मैं तुम्हें तभी माफ करूंगा जब तुम इस प्रकार घमंडी नहीं रहने का वचन दोगे। कौवे ने सौगंध खाई कि वह विनम्र बना रहेगा और बोला, धन्यवाद, तुमने मुझे सिखाया कि हम सब की सीमाएं हैं। इसे मैं हमेशा याद रखूंगा। हंस ने उसे माफ किया। वे दोनों अच्छे मित्र बने रहे।